الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف اور حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی ہماری اور آپ کی ہر ایک چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا ہماری زندگی کو یہ عظیم مقصد عطا فرمایا کہ ہم اپنی زندگی اس کی بندگی میں گزاریں جس نے ہم اور آپ کو یہ حکم دیا کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں زندگی گزار کر اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی اس کے پاس کامیاب اور کامران ہونے کی ضمانت حاصل کر لیں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات سکھانے والا بنا کر بھیجا اس دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلانے والا بنا کر بھیجا اور اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے کا تفصیلی اور عملی نمونہ کیا ہوتا ہے ایسا ہی نمونہ بن کر دنیا کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر حکم کو اپنی زندگی میں اپنایا عملی نمونہ پیش فرمایا اور ہمارے اور آپ کے سامنے
इस बात को वाज़ह किया कि इस दुनिया में रहकर आदमी अल्लाह ताला की बंदगी में कैसे ज़िंदगी गुजार सकता है। हाज़रीन जुमा, इस्लामी शरीयत में कुछ अहकाम को, कुछ चीज़ों को अल्लाह ताला ने शाइर कहा है। शाइरुल्लाह, शाइर का माना होता है कि ये अलामतें हैं, दीन की नुमाया अलामतें हैं, इनसे दीन की पहचान होती है, इनसे दीन की पहचान कायम रहती है। और एक मुसलमान का इन शाइर से जैसा ताल्लुक होगा, उसी कदर से ज्यादा ये इस बात का सबूत होगा कि ये मुसलमान है। मस्जिदें रुए ज़मीन पर अल्लाह तबारक व ताला की इबादत के लिए बनाए जाने वाले खुसूसी घर हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात वाज़े अल्फाज में बयान फरमाई कि मेरी उम्मत को अल्लाह ताला ने यह छूट दी है कि ज़मीन के किसी भी खत्ते में रहें, अगर नमाज का वक्त होता है तो वहीं नमाज पढ़ ले सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद में हुक्म दिया और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हुक्म दिया, अपनी ज़िंदगी में अमल करके दिखलाया कि जहाँ कहीं मुस्लिम आबादी या बस्तियाँ बसाई जाएँ तो वहाँ पर मस्जिदों की तामीर होनी चाहिए। इसलिए कि इन मस्जिदों की तामीर दरअसल अल्लाह तबारक व ताला के दीन की अलामतों का इजहार है। शाइरुल्लाह, अल्लाह तबारक व ताला के दीन की ये अलामतें हैं। और ये मस्जिदें जिस बस्ती मोहल्ले में कायम होती हैं, अगर वहाँ के लोगों का इन मस्जिदों से रिश्ता मजबूत रहता है तो जिस तरह ये मस्जिद रुए ज़मीन पर अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी की एक अलामत, एक ख़ास मुकाम है, बिल्कुल ऐसे ही एक बंदे की ज़िंदगी में अगर मस्जिदों से रिश्ता रहता है तो फिर वो बंदा अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी में ज़िंदगी गुजारने वाला बंदा बनता चला जाता है। कुरान मजीद की जो आयत खुतबा मसनूना के बाद मैंने आपके सामने पढ़ी, उसमें अल्लाह तबारक व ताला ने एक बड़ी बात बयान फरमाई। आयत के बिल्कुल इख्तिताम में कहा कि यही लोग हिदायत याफ्ता हैं जिनका तज़किरा इस आयत में अल्लाह ने किया है। यानी जिन लोगों के अंदर ये सिफात आ जाए, जो सिफात इस आयत में अल्लाह ने बयान की हैं, उनकी हिदायत की जमानत है, अल्लाह ताला उनको हिदायत देगा। अगर वो लोग इन बातों की पाबंदी करें जिन बातों का तज़किरा आयत के आगाज से अल्लाह ने किया है। और आयत के आगाज में अल्लाह ने क्या कहा, इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह, ईमान वाले जो होते हैं वो ईमान वाले मस्जिदों को आबाद करते हैं। इनका मस्जिदों से बड़ा गहरा रिश्ता और ताल्लुक हुआ करता है। हाज़रीन गिरामी, एक मुसलमान की हैसियत से हमारी और आपकी एक फिक्र ये होनी चाहिए कि खुद के लिए और अपनी औलाद के लिए अपनी जिम्मेदारी समझें कि हमारी अपनी बस्ती मोहल्ले की जो हमारी मस्जिद है, इस मस्जिद से हमारा ताल्लुक जुड़ा रहना चाहिए। मर्द अगर है, पंच वक्ता नमाजें बाजमात मस्जिद में हाजिर होकर अदा करें, और मस्जिद में नमाजों के अलावा भी अल्लाह तबारक व ताला की इबादत के लिए आना, कुरान की तिलावत के लिए मस्जिद में बैठे रहना, अल्लाह तबारक व ताला के लिए मस्जिदों में एतिकाफ करना, और अगर अल्लाह ताला ने मैसर किया और होना चाहिए कि अगर मस्जिद में तालीम का, सीखने सिखाने का एहतमाम है, पढ़ने पढ़ाने का एहतमाम है, तो मस्जिदों को दीन सीखने की नीयत से भी आना चाहिए। मस्जिदों को अल्लाह तबारक व ताला का इल्म जो यहाँ बटता है, यहाँ दिया जाता है, वो हासिल करने की नीयत से भी आना चाहिए। ये आदमी के ईमान की हिफाजत की जमानत इन बातों में है कि आदमी अपनी मस्जिद से अपना ताल्लुक कैसे रखता है। हाज़रीन गिरामी, इस हैसियत से अगर हम और आप अपने नफ्स का जायजा लेते हैं तो आज हमारे समाज में जो करने के काम हैं उनमें से एक बड़ा काम ये भी है कि हम लोगों का रिश्ता मस्जिदों से मजबूत करने की कोशिश करें, अपनी नई नस्ल को मस्जिदों से जोड़ने की कोशिश करें। सही मुस्लिम की रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमाया, औरतों के बारे में अल्लाह के नबी ने साफ अल्फाज में कहा, वह बुयूतुहुन खैरुल लहुन, इबादत के लिए औरतों के लिए उनके अपने घर ज्यादा बेहतर हैं। लेकिन इसके बावजूद खातून अगर मस्जिद आना चाहती है, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा, ला तमनउ इमा अल्लाही मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की बंदियां मस्जिदों तक आना चाहती हैं तो उनको मत रोको, उनको मना ना करो।
یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اور خاص طور پہ آج کے دور میں جہاں ہماری عورتوں کو دین سیکھنے کا کوئی موقع ہمارے سماج میں عام طور پہ نہیں، ان کی 24 گھنٹے کی مصروفیات میں ان کو دین ملتا نہیں ہے، ایسے ماحول میں اگر مسجدوں میں درس ہو، خطبہ ہو یا کوئی اور دین سیکھنے کے مقصد سے عورتیں آنا چاہیں تو اپنے گھر کی عورتوں کو بھیجنے کا اہتمام کریں. اسلامی شریعت نے یہ جو بات ہم اور آپ کو سکھائی ہے بڑی اہم ہے. حاضرین گرامی، جب ہمارے اور آپ کی زندگی میں مسجد سے رشتہ، مسجد سے تعلق اس قدر اہمیت رکھتا ہے تو میں یہ مناسب سمجھ رہا ہوں کہ کچھ باتیں ایسی ہیں کہ مسجدوں کو آتے جاتے ہوئے جن کا خیال رکھنا چاہیے ہم نہیں رکھ رہے. اسلام نے ہم اور آپ کو جو آداب سکھائیں، ہر ایک کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب اسلام نے سکھائیں، میاں بیوی کے آپسی معاملات ادب وہاں بھی سکھایا گیا، قضاء حاجت کو جاتے ہیں ادب وہاں بھی سکھایا گیا، آپ اپنے سے بڑوں کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، معاملہ کر رہے ہیں، ان کی مجلس میں ہیں، ان کے ساتھ ہیں، معاملہ کرنے کے ادب اسلام نے سکھائے. آپ کے سامنے آپ کے چھوٹے، آپ کے شخص سے آپ سے کم عمر یا کم تجربہ کار بیٹھے، ان کے ساتھ سلوک کرنے کے آداب سکھائے. اسلام نے ہر باب میں ہمیں ادب سکھایا ہے، تو ان مسجدوں کو آتے جاتے ہوئے بھی کچھ آداب اسلام نے سکھائے ہیں، ان کا ہمیں اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے. جو بندہ ان آداب کا خیال رکھتا ہے اور ان آداب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کو تلاش کرتا ہے، اللہ کو یہاں بھی راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ مسجد آتا بھی ہے اور مسجد میں آنے کے بعد ان آداب کا لحاظ رکھتا ہے جو آداب قرآن و سنت میں سکھائے گئے ہیں، نبی علیہ السلام نے سکھلائے ہیں، تو پھر واقعی معنوں میں مسجد سے اس کا یہ رشتہ اس کی اپنی عملی اور ایمانی زندگی میں ترقی کا باعث بنتا ہے، اس کی اپنی عملی زندگی میں سدھار کا باعث بنتا ہے. حاضرین گرامی، مسجد سے متعلق آداب اگر ہم بات کریں، کئی ادب اسلام نے سکھائے ہیں. آج کی اس خطبہ جمعہ میں میں چاہتا یہ ہوں کہ صرف چند منتخب باتیں وہ رکھوں جو عام طور پر جن کی کمی ہے یا جن میں کمی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک ادب یہ سکھایا کہ آدمی جب مسجد میں داخل ہو تو سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ جب تک 2 رکعت نماز نہ پڑھ لے مسجد میں نہ بیٹھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتی یصلی رکعتین، جب آدمی مسجد میں داخل ہو تو اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک 2 رکعت نماز نہ پڑھ لے. یہ مسجد کا ادب ہے، یہ مسجد کا حق ہے، اسے تحیت المسجد کہا جاتا ہے. اسلامی شریعت کا یہ حکم ہے کہ آدمی جب مسجد میں داخل ہو تو بیٹھنے سے پہلے 2 رکعت ضرور پڑھے. اب آپ نماز کے لیے آتے ہیں 5 وقتہ نمازوں کے لیے، تب بھی آپ 2 رکعت نماز پڑھ کر بیٹھیں، یا آپ کسی اور مقصد سے کسی اور وقت میں آتے ہیں، دن کے کسی وقت میں، رات کے کسی حصے، مسجد میں اگر داخل ہوتے 2 رکعت نماز پڑھ کر ہی آدمی کو بیٹھنا چاہیے. بغیر 2 رکعت پڑھے ہوئے نماز کے مسجد میں آنے کے بعد بیٹھنا نہیں چاہیے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں مسجد میں داخل ہوا، میں بیٹھ گیا، نبی علیہ السلام نے پوچھا اصلیت رکعتین، 2 رکعت نماز پڑھی کیا؟ حضرت ابو ذر نے کہا کہ نہیں. اللہ کے نبی نے کہا قم فصلی رکعتین، چلو اٹھو کھڑے ہو جاؤ، 2 رکعت نماز پڑھو اور نماز پڑھ کر بیٹھو. اہل علم نے یہاں سے یہ مسئلہ بھی بتایا کہ ایک تو 2 رکعت نماز پڑھ کر بیٹھنا چاہیے، اگر کبھی آدمی بھول کر بیٹھ جائے، لا علمی کی وجہ سے بیٹھ جائے، اگر اسے پتا بھی چلے تو دوبارہ اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھ کر بیٹھنا چاہیے، جیسے حضرت ابو ذر کو اللہ کے نبی نے دوبارہ اٹھ کر بیٹھنے کا 2 رکعت پڑھنے کا حکم دیا ہے. میرے بھائیوں، آج یہ مسئلہ ہمارے سماج میں بھولا ہوا ہے، بھولا ہوا مسئلہ ہے. لوگ آتے ہیں مسجد میں، بیٹھتے نہیں، بیٹھ جاتے ہیں اور نماز 2 رکعت کا اہتمام نہیں کرتے. یہ تحیت المسجد کا اہتمام ہونا چاہیے، بالخصوص جمعہ کے دن اگر کوئی آدمی آئے اور امام خطبہ دے رہا ہو، امام کا خطبہ جاری ہو. عام طور پہ یہ بات ہمارے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی ہے کہ جب خطبہ خطیب خطبہ دے رہا ہو تو آدمی کو خطبہ غور سے سننا چاہیے. یہ بات صحیح، یہ بات صحیح ہے کہ آدمی جب تک مسجد میں آئے اور خطیب خطبہ دے رہا ہے تو آدمی کو خطبہ سننے کے علاوہ کسی اور کام میں مشغول نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس حالت میں بھی یہ جو 2 رکعت نماز والا مسئلہ ہے، نبی علیہ السلام نے اس کی خاص تاکید فرمائی. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، سلیک غطفانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں داخل ہوئے اور داخل ہو کر بیٹھ گئے سیدھے،
अल्लाह के नबी खुतबा दे रहे थे, अल्लाह के नबी ने देखा मस्जिद में दाखिल हुए हैं और नमाज पढ़े बगैर बैठ गए। अल्लाह के नबी ने सीधे उनसे पूछा कि या फुलान, ए फुलान, क्या तुमने दो रकात नमाज पढ़ी? कहा नहीं। कहा उठो, उठ के दो रकात नमाज पढ़कर बैठो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया। इस्लामी शरीयत का यह हुक्म है कि खुतबा जुमा शुरू होने से पहले अगर आप मस्जिद में आ जाते हैं तो कम से कम दो रकात, और ज्यादा की कोई हद नहीं, दो दो रकात करके जब तक इमाम मिंबर पे ना बैठ जाए तब तक नमाज पढ़ सकते हैं आप, लेकिन कम से कम दो रकात पढ़ने चाहिए। और ये दो रकात नमाज इमाम खुतबा भी दे रहा हो तब भी आकर आदमी को दो रकात पढ़ने चाहिए। आज ये मसला भी हमारे समाज में तकरीबन भूला हुआ है, लोग इस हुक्म पे अमल करते नजर नहीं आते। खास तौर पर एक बड़ी तादाद ऐसी होती है वो मस्जिद में दाखिल होते ही उस वक्त हैं जब इमाम का खुतबा खत्म होने वाला होता है, इतना वक्त उनके पास नहीं होता कि दो रकात पढ़ सकें, तो आदमी आकर बैठ जाता है, या फिर ये कि आदमी ऐसे समझता है जैसे उस पर कोई हक है ही नहीं। ये मस्जिद का अदब है कि दो रकात नमाज कम अज कम आदमी को पढ़ना चाहिए जब कभी बैठे। हाँ, अहले इल्म ने एक मसला ये जरूर लिखा कि अगर आप मस्जिद में नमाज बाजमात से पहले आते हैं और नमाज बाजमात से पहले की दो रकात सुन्नत अगर आप पढ़ते हैं, सुन्नत मुअक्कदा या गैर मुअक्कदा, तो ये दो नमाजें जो सुन्नत की हैं वो सुन्नत वही तहियतुल मस्जिद के लिए भी काफी हो जाती हैं। अगर कोई सुन्नत दो रकात पढ़ रहा है वही उसकी तहियतुल मस्जिद के लिए काफी हो सकती है। भाइयों, ये पहला मसला है जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। दूसरा मसला, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको जो बताया मस्जिदों से मुताल्लिक वो ये है, जिसमें हम गलती करते हैं वो ये कि मस्जिद में अगर हम और आप मौजूद हैं और किसी भी नमाज के लिए अजान हो जाती है तो अजान होने के बाद मस्जिद से बाहर नहीं निकलना चाहिए। आदमी को अजान हो जाने के बाद मस्जिद से बाहर नहीं जाना चाहिए। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, वो मस्जिद में मौजूद थे, अजान दी गई, मुअज्जिन ने अजान कही, एक आदमी अजान होने के बाद में मस्जिद से निकलकर बाहर गया तो हजरत अबू हुरैरा ने कहा, अम्मा हादा फकद आसा अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहा कि इस आदमी ने नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की मुखालफत की। इस आदमी ने, जिसने नमाज अजान होने के बाद मस्जिद से बाहर निकला है, इस आदमी ने नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की मुखालफत की है। बाज़ अहले इल्म इस हदीस की शरह करते हुए एक मुनासिबत बड़ी अजीब बताई, वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैतान के बारे में ये कहा है कि जब मुअज्जिन अजान देता है तो शैतान आवाज के साथ हवा खारिज करते हुए भाग निकलता है। अल्लाह के नबी चाहते हैं, अहले इल्म ने लिखा कि अल्लाह के नबी चाहते हैं कि जिस तरह शैतान अजान की आवाज सुनकर भाग निकलता है, मोमिन मस्जिद से अगर अजान के बाद निकलता है तो उसकी हालत शैतान की हालत के मुशाबे हो जाए, कहीं ऐसा ना हो। शायद इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया है। भाइयों, चाहे सबब कोई भी हो लेकिन ये अदब याद रखा जाए कि मस्जिद में अजान अगर हो जाती है तो अजान होने के बाद मस्जिद से निकलना नहीं चाहिए। इल्ला के हजरत सईद इब्ने मुसय्यब रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे कि अगर ऐसी कोई जरूरत है, जैसे आदमी जुनूबी हो गया, नापाक हो गया, या फिर ये कि आदमी को वजू करने के लिए मस्जिद के हुदूद से बाहर जाना पड़ रहा है, या फिर ये कि आदमी वापस लौट कर आना चाहता है, जा रहा है, अजान हुआ आधे घंटे का वक्त है, वो जा रहा है फिर वापस यहीं आकर नमाज पढ़ेगा, ऐसी सूरत में वो आदमी बाहर निकल सकता है। बाज़ अहले इल्म ने इसके लिए इस्तिदलाल किया कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम एक मरतबा दाखिल हुए मस्जिद में, जैसे ही आप आए इकामत कह दी गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद आया कि आपको गुस्ल करना बाकी है, आप वापस मस्जिद से अपने घर तशरीफ ले गए, गुस्ल करके वापस अल्लाह के नबी आए। इस हदीस की रोशनी में अहले इल्म ने कहा अगर कोई आदमी वाकियतन लौट कर आ रहा है उसी मस्जिद में नमाज के लिए, वो निकल सकता है। इल्ला ही कि ऐसा कोई आदमी है, जैसे कोई मुसाफिर आदमी है, मुसाफिर पर बाजमात नमाज नहीं है, वो ना मस्जिद में दाखिल हुआ, वो अपनी नमाज पढ़ाया, अजान हो गई, अब उसके लिए जमात का इंतजार करने की जरूरत नहीं, इसलिए कि मुसाफिर पर जमात फर्ज नहीं है, वो आदमी निकल सकता है, जिनके लिए जमात से छूट है वो निकल सकता है। वरना मुकामी मुसल्ली जो होते हैं उनके लिए दुरुस्त नहीं है कि वो मस्जिद छोड़कर मस्जिद से वापस निकले अजान हो जाने के बाद। हमारे मुआशरे में ऐसा होता है, बाज़ हज़रात एक नमाज के बाद, जैसे नमाज मगरिब के बाद बैठ जाते हैं,
कुछ अपनी बातचीत में लगे रहते हैं, जैसे ही अजान होती है उनको याद आता है मेरा फलां काम है, अजान होने के बाद दौड़े दौड़े जाते हैं। ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको अगर कुछ काम है अजान होने से पहले निकल जाएं और जमात से पहले वापस आएं। लेकिन अगर अजान हो जाए, जब आप मगरिब के बाद से अजान तक बैठ सकते हैं, ये होना चाहिए कि आप अजान के बाद ना निकलें, ताकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो हुक्म है हजरत अबू हुरैरा ने जिसे बयान किया, इसकी मुखालफत ना हो पाए। हाजिनी गिरानी, ये भी एक मसला है जो हमारे और आपके समाज में आम है। एक तीसरा मसला, तीसरा अदब है या तीसरी बात है जिससे मुतालिक गलती हमारे समाज में बहुत आम है, और वो मसला क्या है? लोग मस्जिदों में दाखिल होते हैं, मस्जिदों में दाखिल होते हैं तो यहां आने के बाद कई काम करते हैं। एक काम मिसाल के तौर पे कुछ लोगों का होता है कि जब वो मस्जिद में दाखिल होते हैं और इमाम नमाज में खड़ा हो गया होता है, दो तीन अलग अलग किस्म की हरकतें करते हैं। कुछ लोग इंतजार करते हैं कि जब तक इमाम दोबारा क़याम में ना खड़ा हो जाए वो मस्जिद सफ में दाखिल नहीं होते, खड़े रहते हैं, इंतजार कर रहे हैं। इमाम रुकू में है, रुकू से उठा हुआ है, क़याम कौमा में खड़ा है, या फिर सजदे में है, हत्ता के तशहुद में भी है, पहले तशहुद में लोग खड़े रहते हैं पीछे आराम से, जब तक इमाम दोबारा क़याम हालत क़याम में ना आ जाए वो जमात के साथ जुड़ते नहीं है। इस्लामी शरीयत की नजर में ये तरीका गलत, इस्लामी शरीयत की नजर में ये अंदाज गलत, इस्लामी शरीयत की नजर में ये खिलाफ सुन्नत है। नबी अलैहिस्सलाम ने एक बात बयान फरमाई उन लोगों के बारे में जो जमात में शामिल होने के मकसद से दौड़ कर आते हैं, तेज आते हैं। अल्लाह के नबी ने कहा चल कर आओ, वकार और इत्मीनान के साथ आओ, सुकून और इत्मीनान के साथ आओ, लेकिन जब आ जाओ मा अदरक तुम फसल्लू, नमाज को जिस हालत में पाते हो पालो, नमाज को जिस हालत में पाते हो पालो, वमा फातकुम फातिम, जो छूट गया उसकी तलाफी कर लो। बाज़ अहले इल्म ने इस हदीस की शरह करते हुए बड़ी प्यारी बात लिखी, कहा एक आम आदमी ये सोचता है रुकू हो गया या सजदा हो गया है या तशहुद में बैठे, ये रकात तो मुझे मिलने वाली नहीं है, मुझे अगली रकात ही मिलेगी इसलिए क़याम में ही शामिल होगा। हालांकि उस नादान को समझना चाहिए रकात तो बाद वाली ही मिलेगी, लेकिन इमाम के साथ अगर शामिल हो गया तो जो रुकू मिला, जो सजदा मिला, उसमें जो दुआ मिली, जो तशहुद मिला, इसके जो खैर, इसका जो बरकत है, ये इतना बड़ा खैर और बरकत है कि एक आम मुसलमान इससे कभी गफलत नहीं बरत सकता। ये तर्ज अमल गलत है कि मस्जिद में आ जाने के बाद नमाज बाजमात हो रही हो, आदमी पीछे खड़े इंतजार करे कि क़याम की हालत में इमाम आए, जमात आए, तो मैं जाकर उसके साथ शामिल होगा। ये मस्जिद में आने वाले हमारे भाइयों की एक ऐसी गलती है जो हम और आप देखते हैं। और उस पर मुस्तजाद, उससे ज्यादा तकलीफ दह बात यह है कि नमाज बाजमात जारी हो और कुछ भाई आ जाते हैं और पीछे आपस में गुफ्तगू में लगे रहते हैं, ये उससे कुछ पूछ रहा है, वो उससे कुछ पूछ रहा है, सलाम हो रहा है, दुआ हो रही है, मुलाकात हो रही है, गुफ्तगू हो रही है। आप देखो नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म क्या है, जब मस्जिद में आदमी दाखिल हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक का इदा उकीमति सलातु फला सलात इल्लल मक्तूबा, जब इकामत कह दी जाए तो कोई नमाज दुरुस्त नहीं सिवाय इस फर्ज नमाज की। आप फर्ज नमाज जब जारी हो उस वक्त दूसरी नमाज नहीं पढ़ सकते, तो फर्ज नमाज के वक्त में आप पीछे खड़े होकर आपस में बातचीत कर सकते हैं, आपस में गुफ्तगू कर सकते हैं, आपस में तबादला ख्याल कर सकते हैं, हालचाल पूछ सकते हैं। कितनी ऐसी मिसालें देखने को मिलती हैं, न सिर्फ ये कि इंतजार में होते हैं, आपस में खड़े बातें करते रहते हैं, और अगर उस पर बात कमजोर कंट्रोल में ना रहे, कभी इतनी बुलंद आवाज से भी बातें करते हैं कि नमाजियों की नमाज में खलल हो जाए। मेरे भाइयों, ये मस्जिद में दाखिल होने वाले हमारे और आपके भाइयों की गलतियों में से एक गलती है कि जब मस्जिद में दाखिल होते हैं तो इस बात का ख्याल नहीं रखा करते, पीछे खड़े रहते हैं या खड़े होकर बातचीत में लगे रहते हैं। एक और मसला भी है जो मस्जिद से मुताल्लिक है जिसमें कोताही नजर आती, और वह मसला क्या है? इस्लामी शरीयत के मुताबिक अगर कोई आदमी मस्जिद में आता है या मस्जिद में रहता है तो इस्लामी शरीयत की नजर में राजह कौल के मुताबिक यह है कि दीन की गुफ्तगू के अलावा दुनिया की बातें भी अगर आदमी करता है तो यह जायज है इस्लाम की नजर में, लेकिन उसके सिलसिले में कुछ नजाकतें, कुछ बारीकियां जिनका ख्याल रखना है। सबसे पहली बात तो यह कि आदमी को यहां मजलिस जमा के बैठना नहीं चाहिए, यहां मजलिसें नहीं लगानी चाहिए वक्त गुजारी के लिए। आप आए हैं नमाज के लिए आए हैं, नमाज के बाद किसी से मिल रहे हैं, हालचाल पूछ रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, और मुबाह और जायज गुफ्तगू कर रहे हैं,
इस्लामी शरीयत की नजर में ये जायज है, लेकिन ये गुफ्तगू भी होनी कैसी चाहिए? ऐसी गुफ्तगू होनी चाहिए कि जिस गुफ्तगू से नमाजियों के नमाज में खलल ना होने पाए, इबादत करने वालों को अपनी इबादत में खलल ना महसूस हो, लोगों को यहां जो इबादत करने के लिए आते हैं आपकी वजह से किसी किस्म की तकलीफ ना होने पाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस सिलसिले में जो अहादीस हम और आपको मिलती हैं मैं आपके सामने जिक्र करता हूं। सिमाक इब्न हर्ब कहते हैं, मैंने हजरत जाबिर इब्न समुरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि अकुंत तुजलिसु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप नबी अलैहिस्सलातु वसलाम के सहाबी हैं, साथी हैं, क्या आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मजलिस में मुस्तकिल बैठने का आपको मौका मिलता था? आप अल्लाह के नबी के मजलिस के साथी हुआ करते थे क्या? हजरत जाबिर इब्ने समुरा ने कहा कि हां होता था, अल्लाह के नबी की मजलिस और बैठक में मैं मुस्तकिल रहा करता था। और वो होता कैसे था? कहा नमाज फजर अल्लाह के नबी पढ़ाते, नमाज फजर के बाद हम सब बैठे रहते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठकर सूरज तुलू होने तक मस्जिद ही में बैठे रहते, और इस दौरान हम जमाने जाहिलियत के मामलात पर भी गुफ्तगू करते। कई मरतबा गुफ्तगू करते करते जमाने जाहिलियत की बाज बातों पर हमें हंसी आती तो हम खिल खिलाकर हंस भी पड़ते, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ में होते, आप सिर्फ मुस्कुराने पे इक्तिफा करते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरह खिल खिलाकर बहुत हंसा नहीं करते थे। अहल इल्म ने कहा इस हदीस से मसला मालूम होता है कि अगर मस्जिद में बैठकर मुबाह जायज गुफ्तगू अगर कोई करता है, जायज मामलात की हद तक अगर कोई आदमी गुफ्तगू करता है, इस्लामी शरीयत की नजर में यह गलत नहीं है, लेकिन इस गुफ्तगू से नमाजियों की नमाज में खलल नहीं होना चाहिए, इबादत करने वालों की इबादत में खलल नहीं होना चाहिए। एक आदमी दुआ कर रहा है, आपके हंसने बोलने की वजह से उसे तकलीफ हो रही है, एक आदमी कुरान की तिलावत कर रहा है उसे तकलीफ हो रही है, आप नमाज पढ़ रहे हैं, आपके एक आदमी नमाज पढ़ रहा है उसकी नमाज में आपकी वजह से खलल हो रहा है, इस्लाम की नजर में यह नापसंदीदा है। मुस्नद अहमद की रिवायत है, मुतअद्दिद सहाबा से रिवायत आई, नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई कि ला यजहर बादुकुम अला बादिन बिल किरा, एक रिवायत में या फिस सलात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम में से बाज के मुकाबले में इतनी आवाज बुलंद ना करे। अहले इल्म ने लिखा इस हदीस का मफहूम यह है कि अगर आप मस्जिद में मौजूद हैं, मस्जिद में रहते हुए अगर आप बुलंद आवाज से कुरान की तिलावत कर रहे हैं, कुरान जोर से पढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से दूसरे नमाजी की नमाज में खलल हो रहा है या दूसरे इबादत गुजार की इबादत में खलल हो रहा है, अल्लाह के नबी ने इससे मना किया। अल्लाह के नबी ने इस बात से मना किया कि अगर कोई आदमी कुरान भी मस्जिद में इतनी आवाज से पढ़े कि जिसकी वजह से दूसरे की इबादत में खलल हो, तो अल्लाह के नबी ने इससे मना किया। भाइयों जरा सोचकर देखो, कुरान पढ़ने वाले की बुलंद आवाज नाकाबिले बर्दाश्त है, अगर दूसरों की इबादत में खलल हो रहा है तो आज हमारे और आपके समाज और मुआशरे में जो माहौल है कि नमाज होने के साथ लोग मजलिसें जमा कर बैठते हैं, लंबी लंबी गुफ्तगू करते हैं, और अल्लाह मुआफ फरमाए, गीबतें भी होती हैं, चुगलियां भी होती हैं, शिकायतें भी होती हैं, बुराइयां भी होती हैं, एक दूसरे के बारे में बदगुमानी भी होती है, बदजबानी भी होती है, झूठ भी होता है, सच भी होता है, क्या कुछ होता है। मस्जिदें ऐसी मजलिसों के लिए नहीं है, मस्जिदें ऐसी मजलिसों के लिए नहीं है, मस्जिदें अल्लाह ताला के जिक्र के लिए हैं। आप अल्लाह के जिक्र के लिए आए, यहां दीन सीख रहे, हां आते जाते हुए इंसान होने के नाते, रिश्ते नाते, ताल्लुकात होने के नाते सलाम दुआ होती है, बातचीत होती है, बवक्ते जरूरत बकदरे जरूरत अगर बातचीत होती है, इस्लामी शरीयत की नजर में इसमें कोई हरज की बात नहीं। लेकिन कोई आदमी इसे चौपाल की तरह समझ बैठे जहां बैठकर दुनिया के सारे मसाइल पे गुफ्तगू हो सकती है, अपने घर का ड्राइंग रूम समझे जहां बैठकर आदमी अपनी मनपसंद गुफ्तगू मनचाहे अंदाज में करे, ये मस्जिद के एहतराम और मस्जिद के तकद्दस को पामाल करने वाली बात है। हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने दो लोगों को देखा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मस्जिद नबवी में बड़े बुलंद आवाज से गुफ्तगू कर रहे थे। हजरत उमर ने बुला भेजा दोनों को, बुलाकर देखा, पूछा क्या तुम दोनों मदीने वाले हो? कहा नहीं, हम बाहर से आए हुए मुसाफिर हैं, यहां बाहर से आए हुए। हजरत उमर ने कहा लो कुंतुमा मिन अहलिल मदीनति लऔजअतुकुमा दरबा, अगर तुम अहले मदीना में से होते ना तो आज तुम्हारी बड़ी पिटाई मैं करता। मेरे भाइयों, हमारी और आपकी मस्जिदों से एक तरफ हमें ताल्लुक मजबूत करना चाहिए, वहीं हम और आपको इन आदाब का ख्याल रखना चाहिए। आप एक बात नोट कीजिए,
आप मस्जिद में आते हैं, आदाब का ख्याल रखते हैं कि हां मैं मस्जिद में हूं, आपको शऊर है, आपको एहसास है, आपको ख्याल है कि आप मस्जिद में हैं, तभी आप इस मस्जिद का असर अपने नफ्स पर पाएंगे। आपकी तरबियत में मस्जिद का असर नजर आएगा जब आप वाकई मानों में इस एहसास के साथ रहे। लेकिन अगर आप मस्जिदों में आए लेकिन आपके मस्जिद में रहने का अंदाज वही है जो आपके घर का अंदाज है, जो आपके बाजार का अंदाज है, जो आपके गली मोहल्ले का अंदाज है, तो आपने मस्जिद से ताल्लुक का पूरा पूरा मफहूम समझा नहीं है, आपने मस्जिद से ताल्लुक का हक अभी अदा नहीं किया है। आप जानते हैं इस्लामी शरीयत ने हम और आपको कई बातों से मना किया, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको कई गलतियों पर टोका और तंबीह की है, और उनमें से एक ये भी है कि यहां मस्जिद में आने के बाद तिजारत की गुफ्तगु ना की जाए, खरीदो फरोख के मामलात यहां ना किए जाए, गुमशुदा चीजों को लाकर यहां उसकी तलाश के लिए ऐलान ना किया जाए। ये सारे आदाब इस्लाम ने क्यों सिखाए? इसलिए सिखाए कि लोगों को इसका एहसास रहे कि आप अल्लाह ताला के घर में हैं, आप मस्जिद में हैं, आप अल्लाह ताला की इबादत में लगे हुए हैं। मेरे भाइयों, मस्जिद से मुताल्लिक, और ये सिर्फ मस्जिद से मुताल्लिक नहीं, घरों में अगर ख्वातीन पढ़ती हैं या मर्द हजरात भी दीगर नमाजें फराइज के अलावा घर में पढ़ते हैं, ये कदम इस्लाम ने यह भी सिखाया कि मस्जिद के अंदर जो हम और आप नीचे मुसल्ला बिछाते हैं, चाहे वह हसीर की शक्ल में हो या फिर ये कि आप जाए नमाज जिसे कहते हैं उस शक्ल में हो, एक बात का ख्याल रखना चाहिए कि ऐसा कपड़ा, ऐसी चादर का इस्तेमाल ना करें कि जिसकी वजह से आप डिस्ट्रैक्ट होते हो, आपकी तवज्जो बिखरती हो, आपके अपने जो है जहन को इधर उधर भटकने का मौका मिलता हो। ऐसे ही मस्जिद के सामने की तरफ दीवारों पे ऐसी चीजें ना लगाई जाएं जिन चीजों को देखकर नमाजी नमाज में रहने के बजाय सामने लिखे हुए ऐलानात या सामने लगी हुई चीजों को पढ़ने में लग जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मैं आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत फरमाती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ी एक चादर में, खमीसा धारीदार चादर थी, नमाज से फारिग हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो धारीदार चादर उठाई और उनको कहा कि ले जाओ, ये ले जाकर अबू जहम को दे दो। उन्होंने दी थी अबू जहम ने तोहफे में, कहा ये अबू जहम को वापस दे दो, इसके बजाय अंबजानी चादर लाओ, सादा चादर जिसमें कोई धारियां कोई नक्शो निगार नहीं थे, ऐसी चादर लाने का हुक्म दिया। एक दूसरी रिवायत हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ही से मरवी है, वो कहती हैं कि मैंने अपने घर के अंदर एक पर्दा लगाया हुआ था, जरा उस पर कुछ नक्शो निगार थे, नमाज से अल्लाह के नबी फारिग हुए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अमीती अन्ना किरामकी हादा, ऐ आयशा मेरे सामने से ये पर्दा हटा लो, इसलिए कि इसमें जो नक्शो निगार बने हुए हैं, जो नक्शो निगार जिस किस्म की सूरतें बनी हुई हैं, इन चीजों ने मुझे मेरी नमाज से गाफिल कर दिया। इसका मतलब यह हुआ कि जो जाए नमाज आपके सामने, आप जिसके सामने नमाज पढ़ रहे हैं, उन सब में इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि आपकी तवज्जो को हटाने वाली, आपको आपकी तवज्जो को फेरने वाली कोई चीज आपके सामने नहीं होनी चाहिए। और मुआसिर दौर में, हमारे और आपके दौर में यह अदब मुसल्लियों को भी याद रखना चाहिए कि आप आम जो कपड़े हैं अपने इस्तेमाल के वो कपड़े पहनकर आते हैं, ये ठीक बात है, लेकिन बसा औकात बाज नौजवान अपने टी शर्ट पर ऐसी कुछ इबारतें पीछे की तरफ लिखे हुए आते हैं, अगर पिछली सफ में आदमी खड़ा हुआ है उसकी नजर अगर सामने पड़ती है वो नमाज छोड़कर आपके टी शर्ट पर लगी हुई चीजों को पढ़ने में लग जाता है। आप अपनी नमाज की भी हिफाजत कीजिए, अपने भाइयों की नमाज की हिफाजत की भी फिक्र कीजिए। ऐसी चीजें, ऐसा ऐसी जाए नमाज, ऐसे सामने पर्दे, ऐसे लिबास जो दूसरों की और खुद की नमाज में खलल पैदा करने का बाइस बने, ऐसी चीजों से हम और आपको परहेज करना चाहिए। आज हमारी और आपकी मस्जिदों में हाजिरी के वक्त हम इन बातों से परहेज करने वाले नहीं हैं, हमारे और आपकी जिंदगी में ये गलतियां मामूल बनती जा रही हैं। हाजिने गिरामी, बातें बहुत सारी, लेकिन आज के इस खुतबे जुमा में मुझे जो बातें आपके सामने जिक्र करनी थी वो ये कि ये वो गलतियां हैं जो आम तौर पे हम मस्जिदों में आते हुए करते हैं, और इन गलतियों के बाद एक बड़ी अहम गलती पर मैं खास तौर पे तवज्जो दिलाना चाहूंगा। नबी अलैहिस्सलाम ने लहसुन और प्याज, कच्ची प्याज और कच्चा लहसुन खाकर आने से मना किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका सबब बयान करते हुए कहा कि फइन्नल मलाइकाता तताअज़ा मिम्मा यताअज़ा मिन्हु बनू आदम, कि जिस तरह बनी आदम को
बदबू से तकलीफ होती है, ऐसे ही फरिश्तों को भी तकलीफ होती है। अल-इल्म ने यह बात लिखी है कि नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में उनके मामूलात जिंदगी में जो चीजें थी, कच्ची प्याज कच्चा लहसुन खाता, और आप भी जानते हैं प्याज खाने के बाद लहसुन खाने के बाद आदमी के मुंह से जब बदबू निकलती है आसपास खड़े लोगों के लिए बड़ी नागवार होती है। अल्लाह के नबी ने इससे मना किया तो इसका मतलब यह हुआ कि बदरज औला आज जो चीजें नाजायज हराम या मकरूह जो भी हैं, हत्ता के जायज, इसलिए कि ये चीजें तो हलाल हैं। कच्ची प्याज खाना हराम नहीं, कच्चा लहसुन खाना हराम नहीं, जायज है। जायज चीज खाकर भी अगर बदबू आती है तो फिर ऐसी बदबू के साथ मस्जिद में आने से अल्लाह के नबी ने मना किया। तो आज एक मुसलमान को यह सोचना चाहिए, बीड़ी सिगरेट गुटखा और तरह तरह के मसाले और पता नहीं क्या कुछ आदमी खाकर आता है, और इतना ही नहीं अपने जिस्म की पाकी सफाई, अपने लिबास की पाकी सफाई, जिससे करीबी आदमी को तकलीफ ना हो, बदबू ना आए, इसका ख्याल रखना कितना बड़ा मसला है। आज आप देखो हमारे और आपकी नमाजों के अंदर वाज़े तौर पे आप देखें, अल्लाह आपको हमको सबको बचाए, बाज़ हज़रात बीड़ी सिगरेट के आदी होते हैं। एक बात याद रखें, अक्सर ऐसा होता है कि बदबू का एहसास खुद आदमी को कम होता है, आपके पड़ोसी को ज्यादा होता है। आपको लगता होगा कि मैंने सिगरेट पी लिया, बीड़ी पी लिया, हराम नाजायज है, लेकिन आप ये सोचते होंगे कि उसके बाद मैंने फुला चीज खा ली बदबू मर गई, दबती नहीं। आपके सिगरेट की बदबू आपके लिबास में रहती है, आपकी दाढ़ी में आ जाती है, आपके सर के बाल में आ जाती है, आपके जिस्म में आ जाती है, और जब आप नमाज में खड़े होते हैं आपके बाजू आपका खड़ा भाई तकलीफ महसूस करता है। अल्लाह के फरिश्ते जो मस्जिदों में हाजिर होते हैं उन फरिश्तों को तकलीफ होती है। मस्जिदों को आते हुए इन तमाम बातों का ख्याल रखें। और एक बात और इसी से जुड़ी हुई, ये भी आपके सामने जिक्र कर दूं कि मस्जिदों में आते जाते हुए, चाहे मस्जिदों के टॉयलेट्स हों या मस्जिदों के सामने वजू खाने हों, इनमें थूकना या गंदगी साफ किए बगैर चले जाना यह मोमिन का शेवा नहीं है, यह मोमिन का शेवा नहीं है। यह अदब सीखना चाहिए कि अपनी गंदगी को हम खुद साफ कर दें, ऐसे कि हमारे अलावा हमारा थूक या हमारी गंदगी कोई और ना देख पाए, पानी बहा दें, इतनी सफाई छोड़ कर जाए कि आपके आने वाला, आपके बाद आने वाला वैसे ही उस टॉयलेट को, उस हमाम को, उसको पाए जैसे आप अपने लिए पसंद करेंगे। क्या आपको यह बात पसंद होगी कि आप जाए हमाम खाने में, टॉयलेट में आप जाए, पेशाब की बदबू आए आपको पसंद आएगी, गंदगी नजर आए आपको पसंद आएगा? नहीं आता ना। तो आप अपने बाद भी कोशिश करें, सफाई का पूरा एहतमाम करें। ये सब चीजें वो हैं जो मस्जिदों से ताल्लुक में हम और आपको इस्लाम सिखाता है। हाजिन गिरामी, मैं जो बात आपके सामने आज कहना चाह रहा था वो ये कि याद रखें, एक मोमिन का मस्जिदों से बड़ा गहरा ताल्लुक होता है, और ये ताल्लुक सिर्फ पंच वक्ता नमाजों में हाजिर होकर वापस लौट जाने तक नहीं होता, यह ताल्लुक बड़ा गहरा होता है। इसका असर उसकी अपनी ईमानी जिंदगी पर होता है, उसकी अपनी अमली जिंदगी पर होता है। और अगर हम और आप वाकई मानों में मस्जिदों के असरात अपनी जिंदगी में देखना चाहते हैं तो मस्जिद से ताल्लुक उन तमाम आदाब और तालीमात की पाबंदी के साथ होना चाहिए जो इस्लाम ने हम और आपको सिखाए हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, तमाम ख्वातीन को ये जो बातें हमने सुनी हैं इन आदाब को समझकर अपनी जिंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह ताला दीन की सही समझ अता फरमाएं, और जो बात समझ में आती है उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह तबारक व ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।